हेलो गाइस, आज हमारे मिनी व्लॉग का डे 3। तो सबसे पहले हम हो जाते हैं तैयार स्कूल के लिए। हम हो गए तैयार होने के बाद हम चलते हैं सीधा स्कूल। जब मैं स्कूल जा रहा था तब देखा तो बारिश हो रही थी बहुत तेज़। मैंने सोचा थोड़ी देर रुक जाते हैं। जब मैं स्कूल आया तो देखा था बच्चे तो बहुत कम थे। मैंने सोचा मैं आराम से बैठ जाता हूँ अभी। फिर लंच के टाइम सारे बच्चे अपना अपना फ़ोन चला रहे होते हैं तो मैं भी अपना फ़ोन चलाने लग जाता हूँ। छुट्टी होती है मैं अपने घर आता हूँ। तो गाइस, आपको वीडियो कैसी लगी लाइक सब्सक्राइब कर देना। ओके बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।